तीन लोक नौ खंड में गुरु से बड़ा ना कोई, मिटे अंधेरा मोह का जब गुरु की करुणा होए। ईश्वर मिलता भाग्य से, गुरु मिलता सौभाग्य। गुरु बिन सारा ज्ञान है जैसे कोरा वैराग्य। बिना गुरु के धनुष पर जब एकलव्य ने हाथ रखा, मिट्टी की उस मूरत में ही उसने साक्षात सत्य चखा। भले ही उसने अंगूठा दिया पर अमर वो नाम हुआ। गुरु की एक नजर से ही सिद्ध उसका हर काम हुआ। वो सिखा गया कि गुरु का बस ध्यान ही काफी है। शिष्य के भीतर छिपे हर अज्ञान की माफी है। एक साधारण बालक को जिसने सम्राट बना डाला, अधर्म के उस साम्राज्य का जिसने अंत कर डाला। वो चाणक्य का मार्गदर्शन, वो गुरु की एक हुंकार थी, जिसके आगे मगध की हर शक्ति भी लाचार थी। गुरु ही बोता है वो बीज जो वट वृक्ष बन जाता है। एक बिखरे हुए जीवन को वो शासन करना सिखाता है। कबीर खड़ा था घाट पे पर राहु से ना मिलती थी। गुरु रामानंद के बिना रूह की कली ना खिलती थी। जब राम नाम का बीज मिला उस पावन सीढ़ी पर, तो कबीर गूंज उठा सत्य बन हर एक पीढ़ी पर। गुरु वो पारस पत्थर है जो लोहे को कंचन कर दे। भटके हुए उस राही को वो सत्य के रंग में भर दे। गुरु गोविंद दो खड़े, ये द्वंद्व नहीं एक सत्य है। गुरु ही वो द्वार है जहां मिलता प्रभु का कृत्य है। परमात्मा तो मौन है, वो शब्द कहां से लाएगा। गुरु ही अपनी वाणी से तुम्हें राह दिखाएगा। ईश्वर रूठे तो गुरु है जो थाम तुझे फिर लेगा। पर गुरु रूठा तो जगत में कोई और शरण न देगा। जैसे बिन सूरज के ये जग अंधेरा लगता है, वैसे ही बिन गुरु के मन मेरा भटकता है। हजारों ग्रंथ पढ़ लिए पर बोध जरा ना आया। गुरु ने जब हाथ रखा तब समझी अपनी ही काया। वो शब्द नहीं देता, वो तो मौन का अनुभव देता है। शिष्य के सारे पापों का वो भार स्वयं पर लेता है। छोड़ दे सारी चतुराई और गुरु के चरणों में आ जा। उधार की इस बुद्धि
सप्त सिंधु की मसी करूं, लेखनी सकल बन राई। धरा को पत्रक मैं करूं, गुरु गुण लिख्या न जाई। शब्दातीत जो चेतना, कैसे उसे लिपिबद्ध करें। जो मौन का विस्तार है, उसे वाणी में कैसे भरें। अक्षरों के इस माया जाल में तू सत्य को ढूंढता है। पांडित्य के अहंकार में तू व्यर्थ ही झूमता है। ग्रंथ केवल संकेत है, वो गंतव्य का द्वार नहीं। तट पर खड़ी ये बुद्धियां जानती विस्तार नहीं। गुरुवान कहा बोध है, जो स्याही से परे ठहरता है। कलम जहां रुक जाती है, वहीं से गुरु का अक्स उभरता है। गुरु गुण लिख्या न जाई, वाणी मौन हो ही जाई। अगम्य गुरु अनंत गुरु, जय गुरुदेव। नील गगन को पटल करूं और मेघ को मसी पात्र में, तब भी उस विराट का लिख सकूं ना एक अंश में। तारे जिसके बिंदु हैं और काल जिसकी लेखनी, उस अगम्य गुरु की महिमा शब्दों में क्या देखनी। जो कण कण की धड़कन में स्वतः ही स्पंदित होता है, वो कागज की परतों में कभी नहीं संचित होता है। गुरु गुण लिख्या न जाई, गुरु गुण लिख्या न जाई। भाषा तो बस द्वैत है, जो भेद को जन्म देती है। पर गुरु कृपा तो अद्वैत की अमृत धारा पीती है। व्याकरण के बंधनों में वो तत्व नहीं समाएगा। तू जितना लिखेगा, उसे उतना ही दूर पाएगा। मौन जब संवाद बने, तो समझ की गुरु का द्वार मिला। बिन लिखे जो पढ़ा गया, वही रूह का श्रृंगार मिला। युग बीते और कल्प गए उसकी व्याख्या की प्यास में। पर गुरु तो निर्गुण रूप है, हर सांस के विश्वास में। वो आदि अनादि ऊर्जा है, जो मरण को भी टालती। स्याही की एक बूंद भला क्या उस तेज को पालती। लिखना एक प्रयास है, जो कर्ता को मिटने नहीं देता। पर गुरु का प्रेम वो सागर है, जो स्व को बचने नहीं देता। मीरा के उन नयनों ने जो पढ़ा, वो कागज पर न था। वो प्रेम की ऐसी स्याही थी, जिसका कोई अक्षर न था। जब हृदय स्वयं पत्रक बने और विराही मसी बन जाए, तभी गुरु की उस महिमा का कुछ अंश समझ में आए। पन्नों पे जो उतर गया, वो केवल एक स्मृति है। जो अंतस में अनकहा रहा, वही असली श्रुति है। त्याग दे ये संकलन की जिद, और शून्य में विलीन हो। कलम कागज का
सत्कार है। गुरु गुण लिख्या न जाई, वाणी मौन होई जाई। अगम न गुरु अनंत गुरु, जय गुरुदेव जय गुरुदेव जय गुरुदेव जय गुरुदेव जय गुरुदेव। गुरु ने मेरी चुनरिया रंग डाली, अब कोई दाग रहा न बाकी। अज्ञान के काले घेरे टूटे, रूह हुई अब जागी जागी। रंग चढ़ा ऐसा विनाशी, जो न छूटे धोए से। सत्य का नूर चमक उठा है, मन के हर एक कोने से। ये चुनर पहले संशय के धूमिल भावों में लिपटी थी। संसार की मिथ्या तृष्णा में ये पल पल यहाँ सिमटी थी। जैसे भास्कर के आते ही तम का अस्तित्व मिट जाता है। गुरु कृपा की एक छुअन से सारा भ्रम छट जाता है। उन्होंने धो डाले वो सारे पुराने संकीर्ण एहसास। अब चुनर पर अंकित है बस आत्मबोध का विश्वास। विविध रंगों का ये संसार बस माया का एक घेरा था। मैं पर अपर के द्वंद्वों में भूला कि क्या मेरा था। पर गुरु ने ऐसा रंग घोला कि सब भेद विलीन हो गए। मेरे अहं के संकुचित बिंदु अब सिंधु में लीन हो गए। जैसे सरिता मिले सागर में तो पृथक कहाँ रह जाती है। मेरी ये रंगी चुनरिया अब अद्वैत की गाथा गाती है। क्लेश की वो काली रेखा जो चित्त पर खींची हुई थी। संसार की इस मरुभूमि में चेतना प्यासी खड़ी हुई थी। गुरु ने करुणा की स्याही से आनंद का नया विधान लिखा। मेरे भीतर के इस सूनेपन में भक्ति का एक धाम लिखा। अब पीरा भी एक साधन है, क्योंकि गुरु का स्मरण दिलाती है। ये रंगी हुई चुनरिया हर परिस्थिति में मुस्काती है। जैसे जनक के उस स्वप्न भ्रम को गुरु ने पल में तोड़ा था। देह की इस जड़ चेतना से नाता उनका मोड़ा था। वैसे ही मेरी प्रज्ञा को गुरु ने नया विस्तार दिया। इस हाड़ मास के आवरण को ब्रह्म साक्षात्कार का नाम दिया। मैं देह नहीं, मैं शुद्ध बुद्ध अविनाशी एक तारा हूँ। गुरु की रंगी चुनर ओढ़े मैं सत्य का ही धारा हूँ। इंद्रियां जो पहले बाह्य जगत के कोलाहल में गिरती थी, अपनी ही तृप्ति की खोज में बेबस दर दर फिरती थी।
के पार खड़ी है। गुरु के प्रेम के सूत्रों से इसकी एक एक गांठ जुड़ी है। ना पुनर्जन्म का भय बचा, ना काल की कोई चिंता है। जिसने गुरु का रंग पाया वो रूह सदा जीवंत है। अब ओढ़ के ये दिव्य चोला मैं भवसागर पार जाऊंगा। मैं गुरु का था, मैं गुरु का हूँ, मैं गुरु ने मिल जाऊंगा। रंग डाली गुरु ने, रंग डाली चुनरिया मेरी गुरु ने रंग डाली। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गुरुदेव मेरी नैया उस पार लगा देना। इस द्वैत के सागर से मुझे मुक्त करा देना। भटका हूँ अंधेरों में, बस तर्क का संबल है। अब आत्मबोध की ज्योति हृदय में जगा देना। हजारों पन्ने पर सार न पाया है। ये जगत जिसे देखा वो केवल एक साया है। जैसे मृग तृष्णा में हिरण जल की आस में मरता है, मेरा ये व्याकुल मन भी वैसे ही भटकता है। शब्दों के इसको हरे को अपनी दृष्टि से छांटो प्रभु। जो सत्य है, जो शाश्वत है, उस मौन को बांटो प्रभु। नैया भारी हो चली है यादों के भारी पत्थरों से। मैं खुद को ढूंढ रहा हूँ सांसारिक इन खंडहरों से। जितना मैं तैरना चाहूँ उतना ही ये भंवर खींचता है। मोह का ये खारा पानी मेरी चेतना को सींचता है। इस व्यर्थ के बोझ को अब मझधार में गिरवा दो। मुझे शून्य की नाव देके अनंत से मिलवा दो। इंद्रियां अपनी ही धुन में मुझे बाहर को दौड़ाती हैं। भीतर के उस सन्नाटे से हर पल ये डराती हैं। जैसे दिया बुझ जाए और काल का घेरा हो। गुरु अपनी एक नजर दे दो ताकि फिर से सवेरा हो। बहिर्मुखी इस यात्रा को अब अंतर्मुखी कर दो। मेरे इस रीते पात्र को रूहानी नूर से भर दो। समय की ये तेज लहरें हर रिश्ते को बहा ले जाएगी। मेरी उपलब्धियों की रेत बस किनारे पर रह जाएगी। जब प्राणों का ये पंछी अपनी अंतिम उड़ान भरेगा, तब गुरु ज्ञान का वो दीप ही इस मार्ग को पार करेगा। नश्वरता के इस बोध को मेरा संबल बना दीजिए।
दीजिए। अष्टावक्र ने जैसे राजा को देह से परे दिखाया था, आत्मा अजर अमर है ये शाश्वत सत्य बताया था। मैं भी देह की कारा में खुद को मैं समझ बैठा हूँ, इस हाड़ मास के पुतले में मैं स्व समझ बैठा हूँ। इस भ्रष्टा को जगाइए जो बस साक्षी होकर देखे, मिटा दीजिए कर्मों के ये पुराने कड़वे लेखे। नैया कहाँ रुकेगी प्रभु, जहाँ मैं का अंत होगा, जहाँ लहरें शांत होंगी और प्रेम ही अत्यंत होगा। उस पार न कोई द्वंद्व है, न कोई खोने का डर है, वही मेरा असली ठिकाना, वही मेरा असली घर है। नैया उस पार लगा दो जहां तू और मैं एक हो जाए, गुरुदेव की करुणा में सब संशय विलीन हो जाए। उस पार लगा देना गुरुदेव, अब सागर पार करा देना गुरुदेव। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। राम तजू पे गुरु ना बिसारूं, यही मेरा ध्रुव संकल्प है। गुरु के समहरि को ना निहारूं, गुरु ही मुख्य विकल्प है। हरि ने जन्म दे माया में डाला, गुरु ने बंध काट दिए। ईश्वर ने बस दृष्टि दी थी, गुरु ने दिव्य बोध दिए। राम तो उस पार खड़े हैं, पर ये भवसागर भारी है। बिना खेवन हार के गुरु के नाव डूबने की बारी है। ईश्वर मात्र एक लक्ष्य है, गुरु ही साक्षात मार्ग है। उनके बिना सब जप और तप बस व्यर्थ का एक संघर्ष है। जिसने उंगली पकड़ के मेरी मुझे सत्य से मिला दिया, उस हाथ को कैसे छोड़ दूं मैं, जिसने मुझको जिला दिया। हरि यदि रूठे तो गुरु की शरण में शीश झुकाया जाता है, पर गुरु की नाराजगी में ईश्वर भी मौन
अंधकार और मलिन है। कबीर ने भी स्पष्ट कहा कि बलिहारी तो गुरु की है, जो गोविंद के उस दर्शन की अंतिम और मुख्य कड़ी है। बिना गुरु के वो निराकार बस एक अनसुलझी पहेली है। गुरु की छत्र छाया ही इस जग में एकमात्र सहेली है। मैं राम का त्याग करूं तो वो शायद फिर भी अपना ले, पर गुरु को भूलूं तो मेरी रूह के दीप बुझ जाए। अब ना कोई लक्ष्य है दूजा, ना कोई और गंतव्य है। गुरु के चरणों की सेवा ही मेरा अंतिम कृत्य है। राम को पा लिया तो क्या, यदि गुरु का द्वार छूट गया। मुक्ति का वो सूक्ष्म सूत्र समझो सदा को टूट गया। राम तजूं पर गुरु न बिसारूं, यही रूह की वाणी है। गुरु भक्ति ही इस जीवन की सबसे बड़ी कहानी है। गुरु ना बिसारूं प्राण जारी, हरि तू ना निहारूं गुरु समाई। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गुरु कृपा का कोई अंत नहीं, ना कोई इसकी सीमा है। दुनिया की नजर में धूल सही, पर गुरु की नजर में गरिमा है। जब योग्यता की हर दलील इस जग में निष्फल हो गई, तब गुरु की एक मूक दृष्टि मेरे जीवन का संबल हो गई। शिखर की दौड़ में पीछे छूटा तो अपनों ने मुंह मोड़ लिया। मेरी आधी अधूरी कोशिशों को विफलता का नाम जोड़ दिया। जो कल तक मेरे साहस की मिसालें दिया करते थे, वो आज मेरी कमजोरी पर चुपचाप जिया करते थे। पर उस सन्नाटे के बीच कहीं गुरु का स्वर गूंज उठा। मेरे बिखरे हुए आत्मविश्वास को फिर से नया रूप मिला। दुनिया ने मुझे तराजू पर बस लाभ और हानि में तौला। मेरे भीतर के उस क्रंदन को किसी ने भी ना टटोला। उन्होंने
मुझसे कुछ पूछता ना था। तब गुरु के चरणों की ओट मिली, जैसे मरुस्थल में छाया। मैंने महलों के उस मिथ्या सुख को गुरु मौन में ही पाया। वो जानते हैं कि इस माटी में अभी कितनी सुवास बाकी है। मेरा टूट गुरु भरोसा ही मेरी जीत की अंतिम साखी है। जिन्होंने मुझे ठुकराया था वो अपनी संकीर्णता के बंदी हैं। मेरे गुरु तो साक्षात अनंत काल के संधि है। जहां समाज ने विराम लगाया, वहां गुरु ने अध्याय लिखा। मेरे टूटे हुए संकल्पों को फिर से एक नया पथ सिखा। ना मैं बोझ हूँ इस सृष्टि पर, ना मैं कहीं पर पराया हूँ। मैं तो गुरु की उस दिव्य चेतना की एक पावन छाया हूँ। अब लौट आया हूँ मैं उस दिखावे के कोलाहल से, जहाँ मोल लगता था हर पल छल कपट और छल से। गुरु की गोद में सिर रख कर मैं निश्चिंत विचरता हूँ। अब हार जीत के उन छोटे भयों से मैं कभी ना डरता हूँ। शुद्ध हृदय ही एकमात्र उनकी प्राप्ति का आधार है। बाकी सब तो इस माया का व्यर्थ और खोखला प्रसार है। गुरु ही सत्य है, गुरु ही सहारा। मेरी डूबती नैया का वही अंतिम किनारा। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। गुरु ही सहारा। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। गुरु ही सहारा। गीता गुरु कृपा की अनमोल प्रस्तुति। मोहे सुमिरन सिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। सतड़ गरिया दिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। इस भटकते हुए मन को आधार दो, निर्मल अंतःकरण का मुझे उपहार दो। गुरु सिखाते हैं कि सुमिरन केवल जिह्वा का व्यापार नहीं, ये तो श्वास की गति में छुपा प्राणों का मधुर झंकार है। सिखा दो मुझे कि कैसे हर आती जाती श्वास को गुरु नाम के
जब नाम और प्राण एक हो जाएंगे, तभी ये द्वंद्व मिटेगा। भीतर बैठा वो चैतन्य तभी तो मुझ में प्रकट होगा। बाहर के इस शोर ने मेरे कानों को बहरा कर दिया है। सिखा दो मुझे वो कला की मैं भीतर का नाद सुन सकूं। वो अनाद जो बिना किसी आघात के गूंज रहा है, उस सूक्ष्म ध्वनि में ही मैं अपनी हस्ती को बुन सकूं। जब बाहरी जगत की आवाजें मौन हो जाएंगी, तभी गुरु की वो गुप्त वाणी मेरे हृदय में गूंज पाएगी। जय गीता गुरु कृपा, जय गीता गुरु कृपा। मेरी दृष्टि अभी केवल दृश्य जगत के विकारों को देखती है। मोहे वो तीसरी आंख दे दो जो अदृश्य सत्य को देख सके। अंधेरी कोठरी में जो अज्ञान का तिमिर छाया है, वहां ज्ञान की वो अखंड ज्योति जला दो जो कभी ना बुझे। सिखा दो मुझे कि कैसे अपनी समस्त ऊर्जा को एक बिंदु पर केंद्रित कर भवसागर को पार किया जाता है। विचारों का ये दावानल मुझे प्रतिपल जलाता रहता है। सिखा दो मुझे कि कैसे इन वृत्तियों का साक्षी बना जाता है। जैसे तट पर खड़ा व्यक्ति केवल बहती नदी को देखता है, वैसे ही मैं अपने ही विचारों के प्रवाह से अछूता रह सकूं। जब मैं का भाव मिटेगा, तभी सुमिरन सिद्ध होगा। गुरु की कृपा से ही ये मन अमृत तत्व में वृद्ध होगा। जय गीता गुरु कृपा, जय गीता गुरु कृपा। सिखा दो वो जप जो बिना प्रयास के चलता रहे। सोते जागते उठते बैठते तेरा ध्यान हृदय में पलता रहे। जैसे नदी अविरल बहती है अपने सागर की ओर, वैसे ही मेरी चेतना खींची रहे बस तेरी ही ओर। जब सुमिरन ही मेरा स्वभाव बन जाएगा, तब ये सेवक अपने प्रभु में पूरी तरह समा जाएगा। सतड़गरिया वही है जो स्व की ओर ले जाती है, जहां ना कोई कामना है ना कोई अधूरी प्यास रह जाती है। गुरु चरणों की धूल ही मेरी आंखों का अंजन बने, जिससे ये सारा संसार ही अब मुझे गुरु रूप लगे। मोहे सुमिरन मिल गया अब और कुछ ना चाहूं मैं। गुरु की गोद में बैठ कर अब करम शांति को पाऊं मैं। सुमिरन सिखा दो, सतड़गरिया दिखा दो, गुरु पैया पढ़ूं। मोहे अपना बना लो। मौन ही सुमिरन है, श्वास ही जप है। गुरु मिल गए तो रास्ता मिल गया। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव। जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। जय गीता गुरु कृपा।
अंतर मन में अपना दर्श दिखा दो, गुरुवर अब तो आ जाओ। सूखे पड़े मरुस्थल को मेरे फिर से हरा बना दो। भटक रहा हूँ मैं अपनी ही परछाई के पीछे सदियों से। अपनी रूह की महक से मुझे फिर से जीना सिखा दो। जैसे कस्तूरी का मृग भटकता है वन वन उस खुशबू की खातिर, भूल जाता है कि वो महक तो बसी है उसकी अपनी ही नाभि के भीतर। मैं भी बाहर के मेलों में बस अपनी ही शांति को खोता रहा। भीड़ के झूठे उल्लास में मैं भीतर ही भीतर रोता रहा। अब अपनी उंगली थाम कर मुझे मेरे ही केंद्र तक ले जाओ। बाहर के इस रेगिस्तान से मुझे मेरे घर तक पहुंचाओ। चातक जैसे स्वाति की एक बूंद के लिए सिर्फ आकाश को निहारता है, वैसे ही मेरा ये व्याकुल मन हर पल बस आपको ही पुकारता है। ये दुनिया का खारा पानी मेरी प्यास को और बढ़ाता है। गुरु की वाणी का वो एक कतरा ही रूह को चैन दिलाता है। मेरी बंजर पड़ी इस सोच पर अपनी दया का सावन बरसा दो। जो ज्ञान की कलियां मुरझा गई है उन्हें फिर से महका दो। मिट्टी के नीचे दबा हुआ वो बीज अंधेरे से घबराता है, पर जब गुरु रूपी माली का हाथ छुए तो वो अंकुर बन मुस्काता है। मेरे भीतर भी कई संभावनाएं अब धूल बनकर सोई है। तुम्हारी एक नजर की खातिर मेरी उम्मीदें कई रातों से रोई है। अहंकार की उस सख्त परत को अपनी करुणा से तुम गला दो। मेरे भीतर छुपे उस सोए हुए देवत्व को आज जगा दो। संसार तो एक खारा समुंदर है जहाँ लहरें बस शोर करती है, पर गुरु का साथ वो मीठा झरना है जहाँ आत्मा विश्राम करती है। मैंने बहुत पी लिया है इस दुनिया की कड़वाहट और जहर को, अब बस एक बार चखा दो मुझे अपनी भक्ति की उस लहर को। जैसे कड़वे नीम पर शहद गिरे तो वो भी मीठा हो जाता है, वैसे ही आपका संग पाकर पापी भी पावन हो जाता है। अंतर मन की ये कोठरी बरसों से काली और सूनी पड़ी है। यहाँ भ्रम के जाले लगे हैं और अज्ञान की बेड़ियां कड़ी हैं। एक दिया जला दो अपनी आंखों का इस अंधेरे को मिटाने को। सिर्फ एक किरण ही काफी है सोए हुए भाग्य को जगाने को। जब तुम भीतर प्रकट होगे तो बाहर का सब अंधेरा छट जाएगा। मेरे जीवन का ये सूखा काल एक पल में ही कट
जाएगा। अब ना कोई मांग बची है, ना किसी चमत्कार की आस है। आपके चरणों में सिर झुक गया, यही सबसे बड़ा एहसास है। मरुस्थल अब चमन बनेगा, क्योंकि वाली मेरा साथ है। मेरी हर एक सांस अब गुरु की दी हुई एक सौगात है। अंतर्मन में दर्श मिल गया, अब सारा जग हरा भरा लगता है। गुरु की कृपा के आगे अब ये संसार भी बहुत छोटा लगता है। दर्श दिखा दो, दर्श दिखा दो, महारुथल को हरा बना दो। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। सब गुण है मुझ में गुरुवर, चरणों से बस लगा लेना। गर तार दिया ना मुझ अधम को, तो दीन बंधु क्यों कहलाओगे। मेरी अपात्रता ही तुम्हारी दया की सबसे बड़ी कसौटी है। गर ठुकरा दिया इस दीन को, तो दीननाथ क्यों कहलाओगे। याद करो उस निषाद को, जिसे समाज ने अछूत कहा। कुलशील और मर्यादा ने जिसे सदा ही दूर रखा। और जब वो आंखों में आंसू ले तुम्हारी शरण में आया था, तो तुमने ऊंच नीच तज कर उसे छाती से लगाया था। मैं भी उसी तिरस्कार की अग्नि में जलता आया हूँ। अपनी बाहें खोल दो स्वामी, मैं शरण तुम्हारी आया हूँ। एक गणिका जिसके जीवन का हर पन्ना मैला था, आपकी उस दलदल में उसका अस्तित्व अकेला था। पर तुमने बस एक नाम के धागे से उसे थाम लिया। पूरी दुनिया के धिक्कार को मोक्ष में बदल दिया। मेरे कर्मों की कालिख भी उस गणिका से कम नहीं। पर तुम्हारी एक नजर पड़ जाए तो फिर कोई गम नहीं। सदन कसाई के हाथों में जब तक मांस का टुकड़ा था, दुनिया की नजरों में उसका बहुत ही गंदा मुखड़ा था। पर तुमने उसकी निश्चल भक्ति में स्वयं को ही पाया था। एक वध करने वाले को भी साक्षात स्वरूप दिखाया था। मेरे भीतर भी वासना के कई पशु आज भी जीवित है। दीन बंधु बनकर तारो मुझे, मेरे पुण्य अब सीमित है। रैदास की उस कठौती में जब गंगा को उतरना पड़ा, तो विद्वानों के अहंकार को चरणों में ही बिखरना पड़ा। तुमने चर्मकार की झोपड़ी को मंदिर से ऊंचा स्थान दिया। भक्त की उस दरिद्रता को अपना ही सम्मान
हूँ। शबरी ने कोई मंत्र न जाना, ना कोई शास्त्र पढ़ा था, पर उसके प्रेम का स्तर तो बैकुंठ से भी बढ़ा था। तुमने बिना संकोच के उसके झूठे बेर स्वीकार किए, उसकी वर्षों की प्रतीक्षा को मुक्ति के आधार दिए। मैं भी अबोध हूँ, मुझे न कोई विधि है न ज्ञान है। दीननाथ हो तो मेरी इस पुकार का रखना मान है। अगर हिसाब करोगे स्वामी तो हाथ कुछ ना आएगा। मेरा एक एक पल बस नरक का द्वार दिखाएगा। पर तुम्हारी महिमा तो पतितों को पावन करने में है। डूबते हुए मुसाफिरों को किनारे पर धरने में है। चरणों से लगा लो गुरुवर, अब और कहाँ मैं जाऊंगा। अगर यहाँ भी जगह ना मिली तो जीते जी मर जाऊंगा। दीन बंधु शरण लगाओ, दीननाथ लाज बचाओ। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरुदेव, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी, जय गुरु महाराज जी। गुरु बिन ज्ञान न होत है, गुरु बिन दिशा अजान। गुरु बिन इंद्रिय न सधे, गुरु बिन बढ़े न शान। अंधियारे की कोख से जो खींचे प्रकाश की ओर, वो गुरु ही है जो थामता भटकती रूह की डोर। पुस्तकों के पन्नों में तो शब्दों का मेला है, पर बिना अनुभव के वो ज्ञान बस एक झमेला है। जैसे बिन बाती के दीपक प्रकाश दे नहीं पाता, वैसे ही बिन गुरु के मनुष्य सत्य को जान नहीं पाता। सूचना तो संसार देगा, पर बोध गुरु ही जगाएंगे। तुम्हारे भीतर सोए हुए उस शिव को वो ही दिखाएंगे। इंद्रियां तो मृग तृष्णा है जो भटकाती रहती है, क्षण भर के सुख के बदले जीवन लूट लेती है। गुरु सिखाते हैं कछुए सा अंगों को समेटना, बाहर के इस शोर से भीतर के मौन को भेंटना। बिना अंकुश के गजराज भी केवल विनाश ही करता है। गुरु का अनुशासन ही हमें वासना के गर्त से उबारता है। अनजान रास्तों पर भटकना ही अज्ञानी की नियति है। गुरु
रहे दर दर बस एक प्रश्न के उत्तर में, पर शांति न मिली उन्हें तर्क के किसी मंजर में। राम कृष्ण की एक छुअन ने सारे संशय मिटा दिए, गुरु के उस मौन ने अनगिनत द्वार दिखा दिए। शान तभी बढ़ती है जब अहंकार का विसर्जन हो, गुरु की भट्टी में तप कर ही व्यक्तित्व का अर्जन हो। 8 वर्ष की आयु में जो निकल पड़े थे घर से, मिले गोविंद पाद उन्हें नर्मदा के उस तट पे। गुरु ने सिखाया अहम ब्रह्मास्मि का गुरु वो मंत्र, काट दिए अज्ञान के सार मायावी और जड़ यंत्र। शान तुम्हारी धन से नहीं गुरु की कृपा से महकती है, उनके बिना तो चेतना बस राख में ही दहकती है। अब ना कोई खोज बची, ना कोई और अभिलाषा, गुरु का मौन ही बन गया अब मेरी जीवन भाषा। मेरी हर जीत में गुरु का ही अदृश्य हाथ है, मेरी शान का हर कतरा बस उनकी ही सौगात है। गुरु बिन ज्ञान न होत है, ये पत्थर की लकीर है, गुरु की दी हुई फकीरी ही सबसे बड़ी जाली है।